गैस गुजरात के एक शख्स ने पक्षियों के लिए एक ऐसा चिड़ियाघर बनाया है जिसमें बड़े बड़े लोगों की कलाकारी को भी पीछे छोड़ दिया है। गुजरात के एक छोटे से गांव में रहने वाले भगवान जी शिवलिंग आकार में लगभग 2500 पानी भरने वाले घड़ों का उपयोग करके बनाया है और उसे जोड़ने के लिए कई पाइप्स का उपयोग किया गया है। इस चिड़ियाघर को 20 लाख रुपए खर्च करके बनाया गया है भगवान जी भाई द्वारा। इस और ऐसे चिड़ियाघर को देखने के लिए दूर दूर से लोग आते हैं। क्या आप यहाँ जाना चाहेंगे? कमेंट में ज़रूर लिखिएगा।